ये है आरकेटी कॉलेज का K2 स्टार गैंग। ये है बरसात का मौसम और इस खूबसूरत मौसम में हम आए हैं अलीबाग हमारे ग्रुप के रियूनियन के लिए। मैं हूँ प्रसाद और इस शानदार यात्रा में आप सभी का स्वागत है। गुड मॉर्निंग। मैं जा रहा हूँ मेरे कॉलेज ग्रुप के रियूनियन के लिए टू अलीबाग। सो हियर आई गो। ये वेलकम। चलो यो चला। और हम लोग पहुँच गए हैं कल्याण। हम लोग अन्ना के लिए रुके हैं अभी। हेलो, क्या हाल है प्रसाद? क्या बोलते हैं, कैसे है? यो काय तुषार? अरे कसा आहे? किती मस्त. वर्ष? हो ना, किती वर्ष झाले आपण. खूप खूप. आप कैसा? नमस्कार. आणि सुषमा. चला. हीच आहे ना, अंड्याचीच आहे ना? हो. अंडा. सो हम अभी पहुंच गए हैं जोशी वड़े वाले। वी आर हैविंग अ ब्रेकफास्ट ब्रेक और फिर ब्रेकफास्ट होने के बाद हम कंटिन्यू करेंगे टू अलीबाग। किधर है कपड़े किधर है? नहीं मेरी क्या लोग हैं? मैं भी मिसल ले रहा हूँ, एक वड़ा पाव भी लेता हूँ। तेरे को वड़ा पाव चाहिए? मिसल मिसल. मिसल क्योंकि वड़ा पाव ना मिसल आना। चले तुषार, हाँ तुषार. इधर टेबल पर रख के बाकी हाँ, बाकी हम लोग लेके आते हैं. ये सब के लिए तो स्टार्ट करो, रुको नहीं। चला. हम लोग कर रहे हैं ब्रेकफास्ट. एक बढ़िया ब्रेकफास्ट के बाद अब हम अपनी जर्नी कंटिन्यू करेंगे. लाल माकड. मंदिर पूर्ण लाईनीत आहे. काय आहे? ए दिसतच नाही. ये आंधळी कोशिंबीर. अरे पुल नहीं है बोल रहे तो? पुल के जगह पे उन्होंने घास फूस लगा दिया. शेवाळ भरला. शेवाळे भरला बघ. फोटो में तो पूरा पुल था. मैं तो पूरा स्विमिंग का कपड़ा लेके आया मैं नहाने के लिए. अरे इधर भी ऐसे है क्या? अरे वाह. प्रॉब्लम हुआ है कि हो गया. ये जो दो सीढ़ी है, अच्छा अच्छा, ये चढ़ने के लिए अपने को थोड़ा जान पे आने वाला है. हाँ हाँ. आपलं काम झालं इथे. केतन को हॉल मध्ये. थोड़ा बड़ा है. अच्छा. नाही सुरू कुठलं
हा आहे ना पहिले मला वाटलं आरसा आहे मध्ये हां मला पण वाटलं आरसा आहे. कनेक्टेड आहे मला वाटलं आरसा आहे. हो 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 हो. मस्त मस्त रूम अरे कनेक्टेड आहे तुषार तुषार इकडनं दोन्ही तुषार. connected आहे? तुषार इकडनं नाही इकडनं तुषार इकडनं तुषार इकडनं इथे तिकडनं जायचं तिकडनं इकडे आरसा आहे तिकडनं जा. हो का अरे खरंच तुषार अरे अरे आज आपल्याला आरसाच आहे मध्ये हा. यहाँ पे है वो स्विमिंग पूल जो हम लोग ढूंढ रहे थे वो. नाइस नाइस प्लेस. वेलकम वेलकम. या आपण जेव्हा भेटतो तेव्हा झोपायचं असतं. मस्त. जरा 2-3 चर्चा. तुषार राजा को मिला क्या? भारी यार छान झालं तुम्ही पण आले. काय ड्रॉप बीट नको. नाही नाही अबे मैं तो 15 मिनट रुका ही नहीं, आज तक वो बंद ही नहीं किया. 2.0 झाला आता परत गेलो मी. 20 साल का हो गया. आतापासून बिझी आहे अभ्यास करते आहे. आहे का नाही माहिती. दादा प्रॉन्स तवा फ्राय आहे का? असं बघ असं असं कर असं. सुरमई फ्राय आणि पापड. एक कोळीवाडा घेऊ, सुरमई फ्राय घेऊ. सुरमई फ्राय किती आहे? असं कसं टाकतोय रे? फर्स्ट बॉल पहिलाच बॉल आहे. ए ट्रायल का? 7 बॉल 8. अरे पहिले बॉलला मी बरं का? क्या? 4. 4. That's a 4. जाऊ दे. Ladies and gentlemen. चप्पल नाही पाय तो माझा. Catch!
मिलेगा बड़ा। पकड़ा अरे क्या बात है, इसको बंदा मिलेंगे। स्विमिंग पूल में ओह त्रिशा और कुछ भी रूल बना करे मेरा बैटिंग मेरा रूल ना नहीं बोला तो गाड़ी में नहीं जा सकते आउट अरे आप तुझी बॅटिंग मी करून बनवतोय आउट स्लोली स्लोली बहुत टाइम के बाद इतना मजा है रे। तो हमारे साथ है ना तो आना ही है तू मुंह मत खोल। ब्रीथिंग बेस्ट यार। चलो 50 रुपए और जोर से मारो। मेरे पास वो बॉल है लेकिन वो ओह पूरा अंधेरा होने तक हम पूल में खेलते रहे। पूल का पूरी तरीके से हमने इस्तेमाल कर लिया। पैसा वसूल। वाह वाह वाह, होममेड बारबेक्यू चिकन, क्या बात है। केतन द शेफ, तुषार द शेफ। खूप हिट चलवून हाथ नहीं टेढ़ा होता ना पहले इसका भाई। क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम, वो इरादा, भूलने का दिल जिस दिन तुम्हें, वो दिन जिंदगी का आखिरी दिन हो।